हेलो फ्रेंड्स, हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन का बटन दबाएं ताकि मज़ीद नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सकें। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। आइए अब हम आपको बताएंगे कि आपने अपनी जो ये फ़िशिंग रील है इसको किस तरह से रिपेयर करना है या इसकी ग्रीसिंग किस तरह से करनी है। हर एक या दो शिकार के बाद इसको ग्रीस करना होता है और किस टाइप से सेव कर ताकि इससे आपकी ये रील बची रहे और लॉन्ग लाइफ। फॉर वाचिंग। वीडियो अगर पसंद आई है तो चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और मज़ीद इस तरह की अच्छी वीडियोस देखने के लिए बेल आइकॉन को दबाना हरगिज़ ना भूलें ताकि अच्छी अच्छी वीडियोस आप तक पहुंच सकें।